सांपनुमा बिल्ली या उदास इंजन, कुछ तस्वीर जिनको समझने के लिए सिर्फ दिमाग ही नहीं दिल भी लगाना पड़ता है। पहली नज़र में ये तस्वीर किसी को भी डराने के लिए काफ़ी है, लेकिन दिलचस्प हकीकत ये है कि ये केले की एक नायाब किस्म का पौधा है। बताइए तस्वीर देखकर क्या लगा? जी हाँ, ये तस्वीर अनोखी बनाने में एक उल्लू का कमाल है। धड़ सांप का और मुंह बिल्ली का, यकीनन ऐसा मुमकिन नहीं, सिर्फ नज़र का धोखा है। मगरमच्छ की शक्ल वाला बन, जिसे बनाने वाले ने कुछ अनोखा सोच कर ही ऐसे डिज़ाइन किया होगा। दो ऐसे इंजन जिनका इस्तेमाल तर्क कर दिया गया, उन्हें देखकर ऐसा महसूस होता है जैसे ये खड़े खड़े उदास हो गए हैं। क्या आप बता सकते हैं कि हथून के दाएं हाथ में कितनी उंगलियां हैं? दो बिल्लियां एक साथ जुड़ी हुई हों तो कुछ ऐसी नज़र आती हैं।